इस आदमी ने अपनी पतलून उतारी और बीच जंगल में 2 नंबर करने लगा। उसी वक्त एक छोटी जंगली बिल्ली उसके पास आई और उसके टांगों के आसपास खेलने लगी। आदमी को वो जंगली बिल्ली इतनी प्यारी लगी कि उसने उसे अपने हाथों में उठा लिया। तभी उसने देखा कि एक शेरनी उसे कई देर से घूर रही है। ये देखते ही आदमी की तो जैसे हालत ही बिगड़ गई हो और उसे समझ आ गया था कि ये बिल्ली नहीं बल्कि इसी शेरनी का बच्चा है। आदमी उस शेरनी से माफी मांगने की कोशिश करता है और उसे उसका बच्चा लौटाने लगता है, लेकिन शेरनी की आंखों में गुस्सा देकर उस बिल्ली को वहीं फेंक दिया और खुद पहाड़ियों की तरफ भाग गया। शेरनी भी उसके पीछे पीछे आ रही थी। शेरनी की दहाड़ सुन के आसपास के लोग भी सतर्क हो गए। लोग उसकी मदद के लिए चिल्ला रहे थे, लेकिन कोई भी उसकी मदद नहीं कर सकता।